कफ सिरप से कुछ फर्क ही नहीं पड़ा, पर ये काढ़े ने 2 दिन में मेरी खांसी ठीक कर दी। मैंने जो काढ़ा बनाया उसमें मैंने यूज किए हैं ये पान के पत्ते। अब ये सिर्फ माउथ फ्रेशनर का काम नहीं करते, बट इनमें है एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज जो थ्रोट इन्फेक्शन और चेस्ट कंजेशन को कम करता है। पान के पत्ते, पानी और गुड़, बस हो गया। कभी कभी हम इतने मॉडर्न हो जाते हैं कि ये इजी घरेलू नुस्खे हम यूज ही नहीं करते। ट्रस्ट मी, बस 2 दिन में आप या आपके बच्चे बेहतर फील करेंगे। आप भी ट्राई कीजिए। कब, कैसे, कितना लेना है उसके लिए कमेंट द वर्ड काढ़ा एंड आई विल DM you all the details। वेरी सूदिंग।